हेलो फ्रेंड्स, ये है हायर की 190 लीटर में, जो कि टफन ग्लास में होने वाली है, जो कि जस्ट लाइक मिरर की तरह दिखाई देती है, जिसका मॉडल नंबर है HRD 2113। ये 2025 का नया मॉडल है, जो कि पीछे से बिल्कुल पैक है और आगे से इसका लुक बहुत ही अच्छा है। और अंदर इसके साथ बहुत सारी स्टोरेज भी मिल जाएगी आपको इसके साथ। और देखने में ये बहुत अच्छा फ्रिज लगता है, न्यू मॉडल।